अपने पास भाई दो एग्जॉस्ट पड़े हुए हैं। एक है भाई तो हेलो गाइस, वेलकम बैक टू द न्यू व्लॉग। तो भाई स्वागत है आपका फिर से एक न्यू व्लॉग में। तो भाई आज अपने पास भाई दो एग्जॉस्ट पड़े हुए हैं। एक है भाई अपना एक्राफोबिक का और दूसरा भी भाई एक्रा का है। एक लॉन्ग कैन है, एक भाई शॉर्ट कैन है। देख सकते हो भाई। आज भाई एमटी भाई फिट करके बताएंगे भाई कि साउंड कैसा आता है भाई। दोनों एग्जॉस्ट को गाइस चेक करेंगे कि आवाज़ कैसी है दोनों की। ठीक है, देख सकते हो भाई दोनों एग्जॉस्ट भाई अच्छे हैं, काफ़ी अच्छे ब्रांड के हैं। ठीक है, ये रहा अपना बैंड पाइप। आज भाई चेंज करके देखेंगे भाई कि दोनों में कौन सा बेस्ट है लगाने में। ठीक है, पहले भाई खोलते हैं, बैंड को चेंज करते हैं, उसके बाद गाइस साउंड सुनाऊंगा कि कैसा आता है। ओके गाइस, जब तक के लिए भाई वीडियो को लाइक और चैनल को कर लेना भाई सब्सक्राइब और बेल आइकन दबाना गाइस बिल्कुल मत भूलना। देख रहे हो भाई, मज़ा आने वाला है भाई साउंड सुन के। गाइस ये धुआं पता है क्यों आ रहा है? क्योंकि भाई मैंने इसमें ना चैन क्लीनर भाई डाला था, उस वजह से ना देख रहे हो भाई इतना स्मोक आ रहा है। कि भाई अभी चैन क्लीनर ना अभी सूखेगा नहीं भाई। मैंने साफ करने के चक्कर में ना चैन क्लीनर डाल दिया, पानी वानी कुछ डाला नहीं। थोड़ी टाइम लगेगा, सूख जाएगा ये अपने आप। बाकी आप साउंड सुन सकते हो भाई, तगड़ी आवाज़ है, बेस वाली आवाज़ है बिल्कुल। अब दूसरा भाई चेक करते लगा के ये रखा। अब ये भाई चेक करेंगे लगा के। भाई चेंज भी मैं करता हूँ, लगाता भी मैं ही हूँ गाइस। ठीक है, अब इसको लगा के देखेंगे। तो फाइनली गाइस भाई ये वाला मैंने सिलेक्ट किया भाई, क्योंकि हमारे में भाई शॉर्ट कैन तो गाइस काफ़ी बार यूज़ हो चुका है। मैंने सोचा भाई एक बार लॉन्ग कैन भी भाई लगा के देखूँ साउंड भाई कैसा आता है। और इसका साउंड भाई ज़बरदस्त है। अभी भाई एक छोटी सी राइड करके गाइस आपको सुनाऊंगा कि कैसा आ रहा है भाई लॉन्ग कैन का। ठीक है, देख रहे हो गाइस, अभी चलते हैं भाई इसको लेकर एक छोटी सी राइड करने। भाई सुनेंगे भाई कि यार शॉर्ट कैन से भाई बेटर है या शॉर्ट कैन भाई बेटर है इससे। ठीक है, चलते हैं भाई एक राउंड मारने पहले इससे। चलते हैं भाई, अब तुम साउंड सुनना गाइस कैसा आता भाई एमटी का, लॉन्ग कैन का और शॉर्ट कैन में। इसमें भाई थोड़ा सा मुझे ना बेस ही लग रहा। नज़ारा देखना भाई, देख रहे हो भाई। भाई साउंड सुन रहे हो भाई? भाई तगड़ा साउंड आ रहा है गाइस, क्रेजी भाई। लगा नहीं था भाई ये एग्जॉस्ट भी भाई पटाखे मारेगा। तुम ध्यान से गाइस सुनना भाई, इसमें भी भाई पटाखे लग रहे हैं।
तुम साउंड सुनो भाई। तगड़ी यार, क्रेजी क्रेजी भाई। भाई इसका साउंड यार जबरदस्त है भाई। मतलब कि भाई फट नहीं रहा, जैसे उसमें फटता है ना मेरे वाले पहले वाले एग्जॉस्ट में भाई, ब्लैक कलर का जो था भाई, इसमें आवाज फटती थी भाई। इसमें भाई आवाज का भाई नाम और निशान नहीं है भाई फटने का। साउंड वाली की भाई एक नंबर आ रहा है। तगड़ा है यार। ओ भाई गाइस, ये इंजन का जो साइन आ रहा है ना भाई, मुझे पता है किस वजह से आ रहा है, क्योंकि भाई सेंसर के चक्कर में आ रहा है। मैंने ना इसमें वो डाल रखा है ना, आपको पता ही नहीं था गाइस, इसकी चैन क्लीनर डाल दिया था भाई मैंने गलती से इस पे। मेरा हाथ में उठा कुछ और रहा था भाई, हाथ कुछ और लग गया, दूसरे डब्बे में था ना, तो गाइस पता नहीं चला। इस वजह अभी थोड़ा साफ आप हो जाएगा ना अंदर से अपने आप, इंजन साइन हट जाएगा इसका। पटाखे सुनते हैं गाइस इसके। तगड़ा भाई। तो भाई आशा कहता हूँ गाइस ये ब्लॉग भाई आपको बहुत पसंद आया होगा, क्योंकि भाई एग्जॉस्ट चेंज कराने के बाद भाई गाड़ी का जो पावर और जो साउंड है ना भाई, अलग ही नेक्स्ट लेवल आता है। ठीक है गाइस, बाकी भाई वीडियो को लाइक और चैनल को कर लेना भाई सब्सक्राइब, और बेल आइकन दबाना गाइस बिल्कुल मत भूलना। ठीक है, मिलता हूँ आपसे सीधा नेक्स्ट ब्लॉग में। और भाई यार काफ़ी दिन से मैं देख रहा हूँ भाई, वो आप भाई वीडियो को लाइक ना, वीडियो भाई पूरी देखते यार। प्लीज़ गाइस वीडियो को भाई पूरा देखें, और वीडियो को लाइक और चैनल कर लेना भाई सब्सक्राइब, और बेल आइकन दबाना गाइस बिल्कुल मत भूलना। मिलता हूँ आपसे सीधा नेक्स्ट व्लॉग में। ओके गाइस।